Let's see example number 3.7. Okay, in this sum, we have to determine the current in each branch of the network. Okay, so here figure shows one network. Okay, so to solve such a network, first step is current distribution. हमें सबसे पहले क्या करना है, करंट डिस्ट्रीब्यूट करना है. ठीक है, वी नो दैट करंट ऑलवेज फ्लोस फ्रॉम हायर पोटेंशियल टू लोअर पोटेंशियल. अब आप यहाँ पे देखो, एक 1 वोल्ट की बैटरी है, वो हायर पोटेंशियल पे है. ठीक है, तो यहाँ से सपोज I1 जितना करंट बाहर निकल रहा है. ठीक है, तो अब ये जंक्शन पे I1 जितना करंट एंटर हो रहा है, वो I1 ये दो ब्रांचेस में आप देख सकते हो डिवाइड होगा. अगर अपर वाली ब्रांच में I2 जितना करंट जा रहा है, तो करंट इन दिस लोअर ब्रांच और करंट इन अ रिमेनिंग ब्रांच क्या होगा, I1 - I2. अब यहाँ पे देखो, ये 5 वोल्ट का बैटरी है, सपोज उसमें से I3 जितना करंट बाहर निकल रहा है. ठीक है, तो एट दिस जंक्शन पे करंट एंटरिंग इज I2 and I3, सो इट मस्ट बी इक्वल टू करंट लिविंग दिस जंक्शन. सो वी कैन से करंट इन दिस ब्रांच BC इज इक्वल टू I2 + I3. अब वंस अगेन एट दिस पॉइंट से यू कैन सी दैट करंट एंटरिंग एट दिस जंक्शन इज I2 + I3. आउट ऑफ इट I1 अमाउंट ऑफ करंट इज फ्लोइंग इन दिस डायरेक्शन C2A. सो करंट रिमेनिंग इन ब्रांच C2B इज यू कैन से I2 + I3 - I2. ओके, नाउ करंट डिस्ट्रीब्यूशन इज कंप्लीट. ओके, सो फर्स्ट वी विल अप्लाई किरचॉफ्स लूप रूल. ओके, सो वी नो दैट टू सॉल्व सच अ प्रॉब्लम वी अप्लाई लूप रूल. ओके, स्टार्ट्स फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी एंड एंड्स इन अ नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी. सो फर्स्ट वी आर अप्लाइंग लूप रूल इन दिस लूप A, B, C, A. ओके, इन दिस लोअर लूप. सो इफ वी स्टार्ट फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल एंड मूव टूवर्ड्स नेगेटिव टर्मिनल अलॉन्ग दिस क्लोज्ड पाथ, देन अवर जर्नी बिकम्स एंटी क्लॉकवाइज. ओके, सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम बैटरी. यू कैन सी दैट दिस करंट I1 इज लीविंग फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल, सो आई कैन राइट +10 ओवर हियर. ओके, देन आफ्टर ऑन दिस पाथ इन अ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इन दिस ब्रांच AD, यू कैन सी दैट डायरेक्शन ऑफ करंट एंड डायरेक्शन ऑफ जर्नी इज सेम. सो ओवर हियर यू कैन से IR शुड बी नेगेटिव, सो आई कैन राइट -IR. सो R इज 4 ओम एंड करंट इन दिस ब्रांच इज I1 - I2. ओके, देन आफ्टर we will reach this loop, you can see the direction of journey is upward in this loop and direction of current is downward in this loop, both are opposite. So in this branch IR should be positive, so I can write +2, current in this branch is I2 + I3 - I1. Okay, next is C2A. Okay, this resistor is still remaining, so in moving from C to A in an anticlockwise direction, you can see that direction of current and direction of journey is same. So IR should be negative over here. So I can write -IR, which is I1, and R is equal to 1 ohm. That is equal to 0. Okay, over here we have one equation. Let's simplify this equation. So it becomes 10 - 4I1 + 4I2 + 2I3 - 2I1 - I1 = 0. Okay, so you can see that we have -4I1 - 2I1 - 1I1, so total becomes -7I1. Okay, then after 4I2 + 2I2, so it becomes +6I2 + 2I3. Okay, 10 as it is, that is equal to 0. Okay, now
So if I am transferring this term 10 on the other side, then it becomes minus 10. Let it be equation number 1. Okay. Now apply loop rule in this upper loop. Okay. Once again, starts from positive terminal of battery to negative terminal of battery. Okay, so if I am starting from positive terminal of battery of 10 watt and this is to negative terminal of battery, then our direction of journey becomes clockwise. Okay, so applying loop rule in this upper loop A, B, C, A. Okay, so starting from positive terminal of battery, you can see that in this wire current leaves from positive terminal, so E will becomes positive. So plus 10 over here, next branch is AB over here. You can see the direction of current and direction of journey is same. So IR should be negative in this branch. So over here, IR in this branch is minus 4 I2. Then after B2C move करते हैं तो आप देख सकते हो direction of current और direction of journey once again same होगी, तो IR यहाँ पे भी negative होगा, so it becomes minus 2 I2 plus I3. Okay, then after वापस C2K पे आते हैं तो आप देखो direction of current और direction of journey once again same है, तो यहाँ पे ये resistor के across IR क्या होगा आपका, negative होगा, so माइनस I1 और आपका रेजिस्टेंस R के साथ 1 ओम है, सो दैट इज इक्वल टू 0. ओके, सो चलो इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं. 10 माइनस 4 I2 माइनस 2 I2 माइनस 2 I3 माइनस I1 इज इक्वल टू 0. नाउ इफ वी सिंप्लीफाई दिस इक्वेशन फर्दर, देन दिस इक्वेशन बिकम्स 2 I1 minus 4i2 minus 2i2 minus 6i2 goes to other side and becomes plus 6i2, okay, plus 2 I3, and that is equal to 10. That will be equation number 2. Okay, now solving equation 1 and 2, we get, you can see that in equation 1 and equation 2 we have this term common. Okay, so subtracting this equation 2 from this equation 1, we will get minus 7 I1 minus I1 is equal to minus 10 minus 10. So minus 8 I1 is equal to minus 20. So I1 is equal to 5 by 2 ampere. Okay. Now, by putting value of this I1 in equation 1 and 2, we cannot get value of I2 and I3. So, we apply Kirchhoff's loop rule in this loop, starting from positive terminal of the battery and returns back to negative terminal of battery. So, applying loop rule in B, C, D, E, B in this loop. Okay, so let's start from battery. So here 5 minus, because current is leaves to positive terminal, so it's ENF is positive. Then after, current in this branch and direction of journey to this branch is same, so IR should be negative in this branch DC. So it becomes minus 2 I2 plus I3. Same, यहाँ पे CD branch में भी direction of current and direction of journey same है, तो यहाँ पे भी आपका IR क्या होगा, negative होगा, so I can write minus 2 I2 plus I3 minus I1, okay, और यहाँ पे battery के negative terminal में वापस पहुँच गए, so then after it is equal to 0. ओके, चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं. तो 5 माइनस 2 आई 2 माइनस 2 आई 3 माइनस 2 आई 2 माइनस 2 आई 3 प्लस 2 आई 1 इज इक्वल टू 0. ओके, सो इसको
इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो ये हो गया आपका 2y1 माइनस 2y2 माइनस 2y2 बिकॉज माइनस 4y2 माइनस 2y3 माइनस 2y3 बिकॉज माइनस 4y3 एंड दैट इज इक्वल टू माइनस 5. लेट इट बी इक्वेशन नंबर 3. ओके, नाउ आई एम पुटिंग वैल्यू ऑफ i1 इन दिस इक्वेशन. ओके, सो 2 i1 इज 5/2 माइनस 4i2 माइनस 4i3 इज इक्वल टू माइनस 5. सो 5 माइनस 4i2 माइनस 4i3 इज इक्वल टू माइनस 5. ओके, देन आफ्टर आई कैन राइट माइनस 4i2 माइनस 4i3 इज इक्वल टू माइनस 10. लेट इट बी इक्वेशन नंबर 4. ओके, नाउ इन दिस इक्वेशन आई हैव द टर्म माइनस 4i3 एंड हियर आई हैव प्लस 2i3. सो इफ आई एम मल्टीप्लाइंग दिस इक्वेशन बाय 2 देन ओवर हियर आई हैव the term plus 4i3. So here putting value of i1 in equation 2 and multiplying it by a factor 2. इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देते और i1 की वैल्यू रखनी है. तो i1 की आप यहाँ पे वैल्यू रखोगे वो होगा 5/2 और 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो 2 क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, पीछे बचेगा 5 प्लस 6i2. 2 से मल्टीप्लाई करोगे आपका हो गया 12i2 प्लस 2i3. 2 से मल्टीप्लाई होगा ये हो जाएगा आपका 4i3. ओके, एंड यहाँ पे 10 है तो 2 से मल्टीप्लाई करने पे ये हो गया 20. ओके, लेट इट बी इक्वेशन नंबर 5. ओके, तो चलो देखो आप यहाँ पे इक्वेशन नंबर 4 और 5 इजीली सॉल्व कर सकते हो. सो सॉल्विंग इक्वेशन 4 और 5 वी गेट, अगर आप ये दोनों को सॉल्व करो तो ये ऐड करने पे क्या होगा, प्लस 4i3 माइनस 4i3 जो ये दोनों टर्म्स में वो क्या हो जाएगा, कैंसल आउट हो जाएगा. ठीक है, चलो तो यहाँ पे देखो आपके पास ये एग्जैक्टली इक्वेशन क्या है, 5 उस तरफ गया था तो आपके पास ये इक्वेशन था 12i2 प्लस 4i3 इज इक्वल टू 50. ठीक है, तो अब ये दोनों इक्वेशन को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है. ठीक है, चलो फिर यहाँ पे देखते हैं ऐड करने पे क्या होगा, ये माइनस 4i2 है, यहाँ पे 12i2 है तो आपका 8i2 बन जाएगा. माइनस 4i3 प्लस 4i3 कैंसिल हो गया, यहाँ पे है माइनस 10 दैट इज इक्वल टू, यहाँ पे है इट्स इक्वल टू 15 है तो माइनस 10 प्लस 15 ये हो गया आपका 5. तो आपका i2 बनेगा 5/8. ठीक है, चलो मेरे पास अभी i1 है, i2 है लेकिन i3 नहीं है. ठीक है, तो आप यहाँ पे ये दोनों में से कोई भी इक्वेशन में i2 की वैल्यू रख के i3 फाइंड आउट कर सकते हो. चलो इक्वेशन नंबर 4 के ऊपर से फ्रॉम इक्वेशन 4 में मेरे पास है माइनस 4, i2 की वैल्यू यहाँ पे रख देते हैं 5/8 माइनस 4i3 दैट इज इक्वल टू आपके पास यहाँ पे है माइनस 10. ओके, तो ये देखो आप क्या हो गया, ये हम 4/8 इसको माइनस 5/2 लिख सकते हो, ये उस तरफ चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, प्लस 5/2 हो जाएगा. तो यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं तो ये आपका स्टेप जो है वो क्या बचेगा, माइनस 4i3 इज इक्वल टू माइनस 10 प्लस 5/2. ओके, तो ये आपका कितना हो गया, माइनस 15/2 और यहाँ पे है माइनस 4i3 तो आपका i3 बनता है 15/8. ओके, तो अभी देखो आपके पास i1 i2 और i3 की वैल्यूज है. ओके, अब रिस्पेक्टिव ब्रांचेस में जो करंट है, आप देखो करंट जो भी है रिस्पेक्टिव ब्रांचेस में उसमें i1 i2 और i3 की वैल्यू रख के आप हर एक ब्रांच में कितना करंट फ्लो हो रहा है वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं.